दिस इज टू मच एडवेंचर। अपना सेटअप यहाँ पे लग चुका है। क्या भाई बच्ची कोई आए सेट के बहुत सेक्सी लग रहा है। तो गाइस अब हम मॉल रोड घूम रहे हैं, टेम्पल से हुआ है। अब मॉल रोड के अंदर जा रहे हैं। पता नहीं, मैं मॉल रोड में पहले घूमा नहीं, आया तो बहुत बार मॉल रोड नहीं घुमा यहाँ का। यहाँ का है तो छोटा सा। हाँ आगे वो आगे उधर आजा। की पस्सा ओह दिस इज द मॉल रोड गाइस ना। क्या कह रहा है? चल ए मॉल रोड यहाँ पे। चलो गाइस चलो बे चलो। विनोद और का नहीं पता मुझे। ओ मेरे में भी स्विच होता है साले, करना नहीं आता तेरे को। आ गया ना बस बस। साला पागल है यार। चल लो थोड़ा आगे तक हुआ आ जाएंगे। मुझे मंदिर नहीं पता। अरे वो चले गए मुझे आगे। चलो अभी नेक्स्ट अभी जाते हैं रूम पे। अभी क्या क्या प्रोग्राम होता है रात का वो भी दिखाएंगे। थोड़ा बहुत नहीं दिखाते। और उसके बाद वही देखते हैं। और कल भी आएंगे यहाँ पे। कल रात को यहीं घूमेंगे। तो ये यहाँ पे अभी तो हुआ नहीं वैसे टाइम, बट हमने सामान वगैरह लेना है और चीज़ें वगैरह लेनी है, तो अभी निकलना पड़ेगा यहाँ से। तो चल पहले ही गाइस दिन भर चल चुके हैं। अभी कह रहा 1 घंटा और लगेगा अब कैंपिंग वाली जगह पे पहुंचने के लिए। दिस इज टू मच एडवेंचर। चलो देखते हैं, अब पता नहीं कहाँ पहुँचे। क्या हो गया? फिर से वापस यहीं आ गए गाइस। यहीं से जाना है हमको। यही पूरा मॉल रोड क्रॉस करने के बाद आगे से जाना है। दिस इज टू मच ऑफ एडवेंचर और यही मज़ा है। क्यूट सा बेबी है, क्यूट बेबी। सो दोस्तों ऊपर चढ़ने के लिए ऑटो नहीं मिला। ऑटो ही जाते हैं ऊपर। क्या तो 2 बंदे से ऊपर बिठाऊंगा नहीं, और लेकिन एक में तो मिल गया था। 2 बंदे बैठ के चले गए। हम जा रहे हैं पैदल। अब पैदल जाना पड़ेगा ऊपर तक। फिर वहाँ पे कैंपिंग करेंगे, वहाँ पे दिखाएंगे। फ़ोन में बैटरी भी कम हो गई। चलो अब ऊपर पहुँच के मिलते हैं। वहाँ पे क्या क्या बनता है दिखाते हैं। यस टाइम तो ज़्यादा हो गया, 6 साढ़े 6 तो यहीं हो गए। आपको बैठ के अभी बनाना भी है चीज़ें। देखते हैं क्या क्या होता है। भाई कहाँ लेके जा रहे हो भाई? आजा देख लिया तेरे को। हाँ सो गाइस ये व्यू चेक करो। मस्त व्यू आ रहा है गाइस। ये देखो ये बस स्टैंड, मनाली बस स्टैंड। साथ में हमारा साथी भी है। आजा रुके। चल आजा। चल भाई क्या हो गया? तू गांड टेक के क्यों बैठा है? पीछे से मारूं? सच में एक देखो यहाँ कहीं लाइट दिख रही है? कुछ भी नहीं दिख रहा। उधर वाले रास्ते में दिख रहा है। यहाँ से पता नहीं ऊपर को जाना है, लाइट ही नहीं दिख रही। घर से निकल के कुआं में आ गए। नहीं बट मजा भी आ रहा है वैसे। मजा भी आ रहा है। मनाली से थोड़ा मजा शहर से थोड़ा दूर एडवेंचर हो रहा है। अभी जाके और मजा करेंगे। तब तो और मजा जाके और मजा करेंगे। उसे खेलते जाते हैं ना बर्फ में तो भाई ये पूरा इधर ही लेट जाते गिरी नहीं साली इस बार। इन लोगों को वो वाला बर्फ ओ भाई गिर रही है भाई। पहला बूंद पड़ी। हाँ भाई पहली बूंद सुबह भाई फुल बर्फ गिर रही है, समझ कितना मजा ओस होगा। ओस तारे गिर रहे, तारे लग रहे कहाँ से? आएगा। अरे गिर रहे मेरे अरे सुनो तो, वो दिखाया बर्फ। राहुल ने नहीं दिखा बेचारा। राहुल तूने नहीं देखा? दिखा दिया था। में आए ना। अच्छा राहुल को नहीं दिखा। चलो भाई चलते हैं। सुबह तक तो पिघल जाएगी। वो किधर चला गया? अच्छा पीछे खड़ा है वो। आ जा भाई। चलो भाई चलो चले। खेतों से होकर निकलना पड़ रहा है। हम घर से निकल के जंगल में आ गए। लोग जंगल से घर से जंगल आए। चलो तुम चलो आगे, रास्ते पता नहीं सुबह राजेश कह रहा था भाई 9 बजे मतलब क्या। सो गाइस फाइनली हम पहुंच चुके हैं अपने अड्डे पे।
हेलो, नमस्ते अंकल। बस बढ़िया, आप कैसे हो? हाँ जी पहुँचे। हाँ जी 2 कमरे बुक है। हाँ 2 कमरे बुक। हाँ जी उधर ठीक। हाँ जी नीचे ऊपर है। अच्छा अच्छा नीचे बस। चलो फोन आया था मेरे को चंडीगढ़ से, कहता है यार वो कोई गेस्ट आ रहे हैं हमारे। चलो सही। हम अपनी जगह पे पहुंच चुके गाइस, जहाँ पे अभी यह चलेगा और यहाँ से व्यू। अरे यार इसमें व्यू नहीं आ रहा। हो गया? कौन सा है? लाइट जला इसके, लाइट जलाई। मैं चेक। अरे ये इधर नहीं, इधर नहीं। ये किसका है? किसमें कौन से 2 है? 2 ऊपर है, एक रूम ऊपर है। एक कौन सा? नीचे वाले है 2, इसमें आ जाएंगे। ये वाला ना वो कुछ दूसरे आएंगे शायद। अच्छा और आएंगे। हाँ अच्छा उनका अलग बोला। अच्छा ये खोल। चलते हैं चलो अपना। ये लाइट जला। चलो गाइस ये एक रूम। चल जूते खोल देना बस और हटियो बे। गाइस मसाला बना दिया है, मैरिनेट कर दिया है। अभी आग जला रहे हैं उसके बाद। तो गाइस अपना सेटअप यहाँ पे लग चुका है, अभी बस आग जलनी बाकी है और यहाँ पे चलेगा बॉनफायर। और व्यू चेक करो यहाँ पे, क्या आंखों के नज़ारे। व्यू चेक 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 व्यूज। बंदे भी चेक करो, बंदे बंदा चेक व्यू चेक चेक। अपनी आग जलनी स्टार्ट हो गई है। हाँ भाई कैसी है रौनक? अरे लकड़ी डाल भाई। अबे रुकना है। अरे यार जलने दे। आग ये लकड़ी जलेगी नहीं तो कैसी बात कर रहे हैं? लकड़ी डालो भाई। चलो अभी आग जलाते हैं, फिर बैठते हैं, महफिल जमाएंगे। स्पीकर चार्ज है ना? लगा उसमें था बट देख लो, कोई बात नहीं। ये और ये आग बहुत बढ़िया। एंजॉय चल रहा है गाइस फुल ऑन। इधर भी डाले एक दो प्लास्टिक। कभी होता तेरा सेहरा कहता। मेन पता क्या देख, सुन राजेश है। ओए इधर आ। अब जो कहाँ घुसा होती है? राजेश है। बात होती दारू पीने की बात में। ओ भाई तो भाई सेक्सी लग रहा है राजेश, मजाक से हट के बहुत सेक्सी लग रहा है एक ना